अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जनाब? ठीक ठाक हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। और आज आपके लिए इंडस करोला, और मेरे काफ़ी दोस्तों और भाइयों की रिक्वायर्ड भी थी कि अबूज़र भाई को इंडस करोला आए तो ज़रूर बता दीजिएगा। और आज आ चुकी है इंडस करोला है, ये 96 मॉडल की है और स्पोर्ट्स ये बम्पर वगैरह किट्टे शिट्टे इसको लगी हुई हैं। लेकिन गाड़ी ड्राइव में चलने में 0 मीटर, गाड़ी का रूम देखेंगे आपका दिल खुश हो जाएगा। अलायरिम ब्रांड न्यू लगे हुए हैं और डिमांड पैसे भी मुनासिब मांग रहे हैं गाड़ी की कंडीशन के मुताबिक। और ये चेक करें अंदर से, सॉरी बाहर से, फुल माशाल्लाह गाड़ी अपने गेटअप में। इंजन, गेयर, सस्पेंशन, मैकेनिकल 100% है, डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हैं, बायोमेट्रिक मौके पर है। ये सीटों की पोशिश देखे माशाल्लाह बहुत अच्छी कराई है भाई ने। अंदर से रूम, डैशबोर्ड वगैरह ओरिजिनल और बहुत अच्छा और साफ कंडीशन में पड़ी है हर चीज़, ठीक है। और ये चेक करें माशाल्लाह, बैक से लुक देखें गाड़ी की, बिल्कुल फर्स्ट क्लास है। और जिस हमारे प्यारे दोस्त की रब्ता कर लें। 13 लाख रुपये इसकी डिमांड है। लोकेशन मुल्तान।